हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैंने ऑर्डर किया था फ़्लिपकार्ट से एक शरारा सेट और वो बहुत अच्छी क्वालिटी का आया है। मैं आपके साथ उसका रिव्यू शेयर करना चाहूँगी, अनबॉक्सिंग शेयर करना चाहूँगी। ये देखिए, मैंने मैजेंटा कलर में फ़्लिपकार्ट से ये पार्सल मंगवाया था और ये मुझे 2 दिन के अंदर डिलीवर भी हो गया। इसका प्राइस कुछ 799 के अराउंड है और इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी। पैकेट खुल ही नहीं रहा था। पूरे कुर्ते पर सीक्वेंस का वर्क किया गया था और वर्क बहुत नीट था। बिल्कुल साफ़ सुथरा वर्क था, अच्छा लग रहा था, क्वालिटी भी बहुत अच्छी थी और इस प्राइस के अकॉर्डिंग मटेरियल भी बहुत अच्छा था। शरारा का घेर फ्लेयर बहुत अच्छा था, बस उसका दुपट्टा कुछ छोटा सा लग रहा था, बाकी बहुत सुंदर है। इसमें वीडियो में आपको भले ये रेड सा दिख रहा हो बट ये मैजेंटा है कलर में और बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो या इसका डिटेल रिव्यू चाहिए हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब